أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد آتينا موسى الكتاب التوراة فاختلف فيه بالتصديق والتكذيب كالقرآن ولولا كلمة سبقت من ربك بتأخير الحساب والجزاء للخلائق إلى يوم القيامة لقضي بينهم في الدنيا فيما اختلفوا فيه وإنهم أي المكذبين به لفي شك منه مريب موقع الريبة وإن بالتشديد والتخفيف كلا أي كل الخلائق لما ما زائدة واللام معطية لقسم مقدر أو فارقة وفي قراءة بتشديد لما بمعنى إلا فإن نافية ليوفينهم ربك أعمالهم أي جزاءها إنه بما يعملون خبير عالم بباطنه كظواهره فاستقم على العمل بأمر ربك والدعاء إليه كما أمرت وليستقم من تاب آمن معك ولا تطغوا تجاوزوا حدود الله إنه بما تعملون بصير فيجازيكم به ولا تركنوا تميلوا إلى الذين ظلموا بموادة أو مداهنة أو رزم بأعمالهم فتمسكم تصيبكم النار وما لكم من دون الله أي غيره من زائدة أولياء يحفظونكم منه ثم لا تنصرون تمنعون من عذابه. لغات دیکھیے آتینا فعل ماضی سگا جمع متکلم ہے آتا یوتی ایتا باب افعال سے عطا کرنا دینا کلمتن بات فیصلہ جمع کلمات سبقت فعل ماضی سگا واحد مؤنث غائب باب ضرب یضرب سے سبق یسبق سبقا و سبقتن آگے بڑھنا لقوزیا یہ قوزیا فعل ماضی مجہول واحد مذکر غائب ہے باب ضرب یضرب سے قضا یقضی قضاء فیصلہ کرنا مریب یہ اس میں فاعل ہے باب افعال سے اراب یریب ارابتن تردد میں ڈالنا فاستقیم استقیم فعل امر واحد مذکر حاضر ہے باب استفعال سے ہے استقامت مصدر ہے استقامت اختیار کرنا لازم پکڑنا ثابت قدم ہونا ولا تطغو یہ فعل نہیں جمع مذکر حاضر ہے فتح سے طغیان مصدر ہے طغا یطغا طغیانا حد سے تجاوز کرنا آگے ولا ترکنو فعل نہیں سگا جمع مذکر حاضر باب سمع اسماؤں سے رکنن و رکونن کسی کی طرف مائل ہونا ترجمہ دیکھیے اور البتہ تحقیق کے ہم نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کتاب یعنی توریت عطا کیا تو اس میں اختلاف کیا گیا تصدیق اور تکذیب کے ذریعے قرآن کی طرح اور اگر تیرے پروردگار کا فیصلہ پہلے ہی نہ ہو چکا ہوتا مخلوق کے حساب اور جزا کو قیامت تک مؤخر کیے جانے کا تو ان کے درمیان کام تمام کر دیا جاتا فیصلہ تمام کر دیا جاتا دنیا میں ان چیزوں کے بارے میں جس میں وہ اختلاف کرتے ہیں اور بے شک وہ لوگ یعنی قرآن کریم کو تکذیب کرنے والے قرآن کریم کی جانب سے ایسے شک میں پڑے ہوئے ہیں جس نے ان کو تردد میں ڈال دیا ہے اور ان تشدید کے ساتھ اور تخفیف کے ساتھ ہے بے شک تمام خلائق لما میں ما زائدہ ہے اور لام قسم مقدر کی علامت ہے یا فارقہ ہے اور تشدید کی قرات کی صورت میں لما الا کے معنی میں ہوگا تو ان نافیہ ہوگا
ज़रूर भी ज़रूर तेरा परवरदिगार उनके आमाल का पूरा पूरा बदला उनको देगा, बेशक वो उनके आमाल की खबर रखता है, यानी उसके बातिन को उसके जाहिर की तरह जानता है। लिहाजा आप अपने रब के हुक्म पर अमल करने पर मुस्तकीम रहिए और उसकी तरफ लोगों को बुलाने पर मुस्तकीम रहिए, जैसा कि आपको हुक्म दिया गया है। और चाहिए कि मुस्तकीम रहें वो लोग भी जो तौबा करके ईमान लाए, जो आपके साथ रहते हैं। और तुम लोग अल्लाह के हुदूद से तजावुज़ न करो, बेशक अल्लाह ताला तुम्हारे अमल को देख रहा है, तो उस पर अल्लाह ताला तुमको जजा सजा देगा। और उन लोगों की तरफ न मायल हो न झुको जिन्होंने जुल्म किया, उनसे दोस्ती करने के ज़रिए या मुदाहनत करने के ज़रिए या उनके आमाल पर खुश होने के ज़रिए, वरना तुमको अजाब जहन्नम आ पकड़ेगा और तुम्हारे लिए अल्लाह तबारकुल्लाह के अलावा कोई मददगार ना होगा। यहाँ पर मिन दूनिल्लाह में मिन जायदा मिन अवलिया में मिन जायदा है, कोई हिमायती ना होंगे जो तुम्हारी हिफाजत करें अल्लाह के अजाब से, फिर तुम्हारी मदद ना की जाएगी, यानी अल्लाह के अजाब को तुमसे दफा ना किया जाएगा। गुज़श्ता आयात में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का किस्सा मज़कूर था, अगली आयत में ये बयान किया जा रहा है कि हमने मूसा अलैहिस्सलाम को तौरात अता किया मगर लोगों ने उसमें इख्तलाफ किया, वहीं तौर कि किसी ने माना और किसी ने ना माना, तो नतीजा ये हुआ कि ना मानने वाले मौरीद एताब बने। लिहाजा मुसलमानों को उससे इबरत पकड़ना चाहिए और कुरान करीम जो हमने उनको अता किया है उसको मजबूती से पकड़ना चाहिए और तफर्रुक व इख्तलाफ से हत्तल इम्कान परहेज़ करना चाहिए। चुनांचे इरशाद फरमाया जा रहा है, वलकद आतैना मूसल किताब अत्तौरात फख्तलिफ फीह बित्तस्दीक व तकज़ीब कल कुरआन, क्या और अलबत्ता तहकीक के हमने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को किताब यानी तौरात अता की तो उसमें इख्तलाफ किया गया तस्दीक व तकज़ीब के ज़रिए, जैसा कि कुरान में इसी तरह इख्तलाफ हुआ। यानी जिस तरह कुरान करीम में कुफार मक्का इख्तलाफ कर रहे हैं, इसी तरीके से इससे कबल हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की किताब तौरात में भी उनकी कौम ने इख्तलाफ किया कि किसी ने कबूल किया और किसी ने कबूल नहीं किया, लिहाजा आप मगमूम न हों और उन काफिरों के इख्तलाफ और तकजीब से न घबराएं, क्योंकि ये कोई नई बात नहीं है। उनका भी अंजाम फिरौनियों जैसा होगा। आगे फरमाया गया, वलौला सबकत मिन रब्बिक बितअखीरिल हिसाब वल जज़ाइ लिल खलाइक इला यौमिल क़ियामत لَقُضِيَ بَيْنَهُمْ فِي الدُّنْيَا فِي مَخْتَلَفُوا فِي، کہ اگر تیرے رب کی طرف سے تمام خلائق کے حساب و جزا کو قیامت تک مؤخر کرنے کا پہلے ہی سے فیصلہ نہ ہو گیا ہوتا تو ان کے درمیان دنیا ہی میں فیصلہ کر دیا جاتا ان چیزوں کے بارے میں جن میں یہ لوگ اختلاف کرتے ہیں، یعنی یہ منکرین اور اختلاف کرنے والے अपने इख्तलाफ इनकार की वजह से ऐसे अजाब के मुस्तहिक हो गए कि उसका तकाजा तो यही था कि उन सबको अभी अजाब में मुबतला कर दिया जाए, लेकिन ऐसा न किया जा रहा है। उसकी एक ख़ास हिकमत है, वो ये कि अल्लाह तआला की तरफ से अजल ही में ये बात तय हो चुकी है कि काफिरों को पूरी सज़ा आखरत में ही दी जाएगी, जैसा कि इरशाद गिरामी है, لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمَ مِنَ الْجِنَّةِ وَالنَّاسِ أَجْمَعِينَ، اس لیے دنیا میں مقتضی عذاب ہوتے ہوئے بھی ان کو مہلت دی گئی۔ آگے فرمایا جا رہا ہے، وَإِنَّهُمْ أَيْلْمُكَذِّبِينَ بِهِ لَفِي شَكِّ مِّنْهُ مُرِيبٍ مَوْقِعِ الرِّيبَ، کہ بے شک یہ مکذبین قرآن کی طرف سے ایسے شک میں ہیں جس نے ان کو تردد میں ڈال رکھا ہے، कि कभी कहते हैं जादू है,
कभी कहते हैं इफ्तरा हो कि उसको घर लिया है, कभी कहते हैं शेर है, कभी कहते हैं कहाना है, वगैरह वगैरह। नीज़ तरद्दुद की एक वजह यह भी है कि जब उनकी नज़र उनके आबा व अजदाद और तरीक़े आबा की तरफ जाती है तो कहते हैं कि अगर उनका तरीक़ा गुमराही वाला होता तो उस पर वो सब के सब मुत्तफिक नहीं होते। ये मुत्तफिक नज़र आना ये दलील है कि गुमराही वाला तरीक़ा नहीं है। और जब नबी और उनके मौजज़ात की तरफ उनकी नज़र जाती है तो कहने लगते हैं यही तरीक़े हक है और आपकी लाई हुई चीज़ यानी क़ुरान सादिक है। तो इस तरह वो लोग शक में मुब्तला हैं और जाहिर है कि इस तरह का शक कुफ्र है। यहाँ पर अल-मुकज़्ज़िबीन बिही में बिही की ज़मीर और आगे मिन्हु में वो ज़मीर यह क़ुरान की तरफ राजे है, जिस क़ुरान का ज़िक्र माँ कबल में ज़िमनन आ चुका है अगरचे सराहतन नहीं है। आगे फरमाया जा रहा है वह इन बिततशदीद व तख़फीफ कुल्लन ए कुल्लल खलाइक़ लम्मा मा ज़ाइदतुन व लाम मौतियतुन लिक़स्म मुक़द्दरिन औ फ़ारिक़तुन व फ़ी क़िरातिन बितशदीद लम्मा बिमाना इल्ला फ़इन नाफ़ियतुन के और इन्ना तशदीद के साथ भी है और तख़फीफ़ के साथ भी है कि बेशक तमाम खलायक को ज़रूर उनका रब उनके आमाल की पूरी पूरी जज़ा अता फरमाएगा। और लम्मा में मा ज़ायदा और लाम कसम मुकद्दर की अलामत है या लाम फारिका है और तशदीद की क़िरात की सूरत में लम्मा इल्ला के माने में है तो इस सूरत में इन मुखफ़फ़ में मुस्तक़ला नहीं होगा बल्कि नाफिया होगा। यहाँ पर मुफस्सिर अल्लाम फरमाते हैं कि इन्ना जो है उसको मुशद्ददा भी पढ़ सकते हैं तो इस सूरत में कुल्लन उसका इसमें मंसूब होगा, असल इबारत होगी इन कुल्लन। आगे ऐ कुल्लल खलाइक़ बढ़ाकर इस बात की तरफ इशारा फरमा रहे हैं कि कुल्लन पर तनवीन मुजाफ इलैह के बदले में है। और इनको मुखब्बब भी पढ़ सकते हैं तो इस सूरत में कुल्लन तो मंसूब ही रहेगा लेकिन यरा फेल मुकद्दर मानकर तकदीर इबारत होगी इन यरा कुल्लन। और आगे जो लम्मा है उसको भी मुशद्दद भी पढ़ सकते हैं और मुखफ्फ भी, मुखफ्फ पढ़ने की सूरत में मा ज़ायदा होगा और लाम कसम मुकद्दर की अलामत के तौर पर होगा। तकदीर इबारत होगी वल्लाही लमा लयुवफ्फियन्नहुम। और लम्मा को मुखफ्फ पढ़ने की सूरत में दूसरा एहतमाल ये है कि लाम फारिका होगा और मा ज़ायदा होगा। और लाम के फारिका होने का मतलब ये है कि अगर ख़बर पर लाम आए तो वो इसकी दलील है कि इन मुखफ़फ़ा मिनल मुसक्कला है और अगर ख़बर पर लाम ना आए तो इन नाफिया है। तो चूंकि ये लाम इन मुखफ़फ़ा मिनल मुसक्कला और इन नाफिया के दरमियान फ़र्क करता है इसलिए उसको लाम फारिका कहते हैं। और लम्मा को मुशद्दद पढ़ा जाए तो इस सूरत में लम्मा इल्ला के माने में होगा मुशद्दद पढ़ने की सूरत में और इस सूरत में इन नाफिया होगा मुखफ़फ़ा मिनल मुसक्कला ना होगा। तकदीर इबारत होगी इन कुल्लन इल्ला लयुवफ़ियन्नहुम। और आमालहुम के बाद जज़ाअहा मुकद्दर लाकर इस बात की तरफ इशारा है के आमाल से कबल मुजाफ महजूफ है। आगे फरमाया गया इन्नहु बिमा यामलूना खबीर आलिमुन बवातिनी कज़वाहिरिही बेशक अल्लाह तआला उनके आमाल से बाखबर है यानी उनके ज़ाहिरी आमाल को जानने की तरह बातनी आमाल को भी जानता है लिहाजा आप उनकी फिक्र न करें अल्लाह खुद ही उनसे निमट लेगा समझ लेगा।
आगे फरमाएगा फस्तकिम अला अल अमली बे अम्र रब्बी का वद्दुआ इलैय कमा उमीर था वलियस्तकिम मन ताबा आमना माका। बस आप अपने रब के हुक्म पर अमल करने पर मुस्तकीम रहिए और उसकी तरफ दावत देने पर मुस्तकीम रहिए जैसा कि आपको हुक्म दिया गया है, और वो लोग भी मुस्तकीम रहें जो शिर्क वगैरह से तोबा करके आप पर ईमान लाए हैं। यहाँ पर मन ताबा से पहले वलियस्तकीम मुकद्दर लाकर इस बात की तरफ इशारा है कि मन ताबा का अर्थ फस्तकीम के ज़मीर फ़ाइली अंत पर है जो उसमें मुस्ततर है। और चूंकि यहाँ पर कमा उमिरता के जरिए फसल आ गया है और फासिल की सूरत में इसमें जाहिर का अर्थ ज़मीर मुस्ततर पर बगैर ताकीद लाए हुए भी दुरुस्त होता है, इसलिए यहाँ पर अर्थ दुरुस्त हो गया। या ये कहा जाए कि यहाँ पर अतफुल मुफरद अलल मुफरद नहीं है बल्कि अतफुल जुमला अलल जुमला है, यानी मन ताबा अपने आमिल महजूब से मिलकर जुमला बना जिसका अर्थ फस्तकीम पर हो रहा है जो कि जुमला है, लिहाजा अतफुल जुमला अलल जुमला हो गया। अब आयत करीमा का मतलब देखिए, अल्लाह पाक ने अपने हबीब जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुखातब फरमा कर हुक्म दिया कि फस्तकीम कमा उमिरता, कि अपने दीन के रास्ते पर उसी तरह मुस्तकीम रहिए जिस तरह आपको हुक्म दिया गया है और जर्रा बराबर भी हुक्म उदूली न होने पाए। यहां पर अलल आमली बे अम्र रब्बी का फरमाया गया, इसका मतलब यह है कि तमाम मामूरात को पाबंदी से बजा लाएं, और वद्दुआई इलैह इसका मतलब यह है कि लोगों तक अल्लाह का हुक्म पाबंदी से पहुंचाते रहें और तबलीग वही को अंजाम देते रहें, और साथ साथ तमाम मुसलमानों को भी हर काम में हर हाल में इस्तेकामत पर रहने का हुक्म फरमाया गया। अब ये बात समझने की है कि फस्तकीम में जो इस्तेकामत का हुक्म दिया गया है ये इस्तेकामत क्या चीज़ है, तो उसको यूं समझिए कि इस्तेकामत का माना है बिल्कुल सीधा खड़ा होना, कि जिसमें किसी भी जानिब झुकाव ना हो। तो यहाँ पर अब इस्तेकामत इख्तियार करने का मतलब होगा कि शरीयत पर इस तरह मुस्तकीम हो जाओ कि पाए इस्तेकामत में ज़र्रा बराबर तज़लज़ुल न आए। जाहिर है कि ये काम आसान नहीं, चूंकि दुनिया में जितनी गुमराहियां और अमली खराबियां आती हैं वो सब इसी इस्तेकामत से हट जाने का नतीजा होती है। इस तरह के मसलन जब अकायद में इस्तेकामत नहीं रहती तो बिदआत जन्म लेती है जो कुफ्र व शिर्क पर मुंतही होती है। इसी तरह मामलात का हाल है, इसी तरह अखलाक व माशरत का मामला है। इसलिए अल्लाह तआला ने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और तमाम मुसलमानों को इस आयत में तमाम उमूर के अंदर इस्तेकामत पर रहने का हुक्म फरमाया, और जाहिर है कि दुनिया में सबसे ज़्यादा दुश्वार काम इस्तेकामत ही है। इसीलिए मुहक्किकीन सूफिया ने फरमाया कि इस्तेकामत का काम करामत से बाला तर है। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला ने फरमाया कि पूरे कुरान में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर इस आयत से ज़्यादा सख्त और शाक कोई आयत नहीं हुई, और फरमाया कि जब सहाबे किराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन ने एक मरतबा हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लहिये मुबारका में सफ़ेद बाल देख कर बतौर हसरत तो अफसोस के अर्ज किया कि अब तेजी से बुढ़ापा आपकी तरफ आ रहा है, कि उस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझे तो सूरह हूद ने बूढ़ा कर दिया है। चुनांचे सूरह हूद में जो पिछली कौमों पर सख्त और शदीद अजाब के वाकयात मशकूर हैं वो भी इसका सबब हो सकते हैं
कि उस सदमे से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर बुढ़ापा शुरू हो रहा हो। मगर हजरत इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला ने फरमाया कि ये आयत ही उस बुढ़ापे का सबब है। जाहिर है कि आप तो अपनी इस्तकामत पर कायम ही थे, अपनी इस्तकामत की ज़्यादा फिक्र न थी, क्योंकि वह अल्हम्दुलिल्लाह आपको हासिल थी, क्योंकि आप तो इंसान कामिल की मिसाली सूरत बनकर इस दुनिया में तशरीफ लाए थे और फितरी तौर पर इस्तकामत आपकी आदत शरीफ थी। मगर चूंकि पूरी उम्मत को भी इस आयत करीमा में यही इस्तकामत का हुक्म दिया गया है और उम्मत का इस्तकामत पर रहना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुश्वार महसूस किया, इसलिए आपने इस कदर बार महसूस किया और आप पर फिक्र गम तारी हुआ, जो फिक्र गम आपको बुढ़ापे की तरफ पहुंचा दिया। आगे फरमाया गया है वला तत्गव तो जावेजू हदूद अल्लाह, और अल्लाह के हदूद मुकर्रर से तजावज़ न करो। इसमें खिताब अगरचे नबी और उम्मत दोनों को है, लेकिन मुराद सिर्फ उम्मत है, क्योंकि आपसे तो तुगियान महाल है, इसलिए उम्मत ही की तरफ इसकी निस्बत मुनासिब होगी। यहाँ पर हुदूद से तजावज़ करने की ममानियत जो है ये इस्तकामत की ज़िद है। अल्लाह तबारक ताला ने फस्तकीम में इस्तकामत का हुक्म मुस्बत अंदाज में सादिर फरमाया और ला तत्गव में उसके मनफी पहलू की ममानियत को सराहत के साथ जिक्र फरमाया कि अकायद इबादत मामला तो अखलाक वगैरह में अल्लाह और उसके रसूल के मुकर्रर करदा हदूद से बाहर न निकलो, कि ये हर फसाद और दीनी और दुनियावी खराबी का रास्ता है। आगे फरमाया गया इन्नहु बिमा तअमलूना बसीर फयुजाज़ीकुम बिही, कि बेशक अल्लाह तआला तुम्हारे अमल को देख रहा है तो वो तुमको इस पर बदला देगा, क्योंकि तुम्हारी इताअत और इस्तकामत, तुम्हारा इसयान और तुगयान उसकी नज़रों के सामने है, इसलिए उस पर जज़र और सज़ा मुरतब करना उसके वास्ते कोई मुश्किल नहीं है। आगे फरमाया गया कि वाला तरकनु तमीलु इलल्लज़ीन ज़लमु बिमुवद्दतिन औ मुदाहनतिन औ रज़म बिअमालिहिम फतमस्सकुम तुसीबकुमुन्नार, और उन लोगों की तरफ मत झुको जिन्होंने अपने ऊपर जुल्म किया कुफ्र मासी का इत्तेकाब करके, उनसे दिली दोस्ती करने के ज़रिए या मदाहनत यानी चश्मपोशी हक पोशी करने के ज़रिए और उनके आमाल कुफरी या शिरकिया पर इजहार रजामंदी करने के ज़रिए, वरना तुमको अजाब जहन्नम आ पकड़ेगा। यानी बेदीनों की शान और शौकत देखकर उनकी तरफ मैलान न होना चाहिए और उनके रसूम और उनके तौर तरीक और माशरा को इख्तियार मत करो, वरना उसके साथ तुम भी उनकी तरह अजाब की जद में आ जाओगे। आगे फरमाया गया वमा लकुम मिन दूनिल्लाहि ऐ गैरिहि मिन ज़ाइदतिन औलिया यहफ़ज़ूनकुम मिन्हु थुम्मा ला तुनसरून तुमनाऊन मिन अज़ाबी, और तुम्हारे वास्ते खुदा के अलावा तुम्हारा कोई हिमायती न होगा जो तुम्हारी उससे हिफाजत कर सके, फिर तुम्हारी मदद न की जाएगी, यानी तुमको अल्लाह के अजाब से न बचाया जाएगा, यानी अगर तुमने उन जालिमों की तरफ मैलान इख्तियार किया तो समझ लो कि तुम हर तरह की मदद से महरूम हो जाओगे। अल्लाह की मदद तो होगी ही नहीं, क्योंकि अल्लाह ताला उन लोगों की मदद नहीं करता जो उसके दुश्मनों और नाफरमानों की तरफ मायल और रागिब हों, और गैरुल्लाह की मदद का तो कोई सवाल ही नहीं है।